तो दोस्तों नमस्कार। आज की एक और नई वीडियो में आप सभी का स्वागत है। आज की इस नई वीडियो में हम आपको बताने जा रहे हैं, कई बार क्या होता है कि आपके बच्चों को बुखार हो जाता है, सर्दी हो जाती है, खांसी आने लगती है, बलगम जम जाता है और पसली चलने लगती है। आप कई जगह से दवा लेते हैं, बच्चे को कई जगह दिखाते हैं और कई डॉक्टर को दिखाते हैं। उसके बाद भी बच्चे का सर्दी, खांसी, जुकाम, बुखार, पसली चलना, जकड़न ठीक नहीं होती और गले से साए साए की आवाज़ बढ़ती जाती है। तो हम बताने जा रहे हैं आपको ऐसे कंडीशन में क्या करना है। इस वीडियो के अंदर में आज हम आपको एक ऐसे ही दवा की चर्चा करने वाले हैं। तो दोस्तों आज हम आपको बताएंगे जेफिके ड्राई सिरप के बारे में। इस सिरप को किस कंडीशन में यूज करेंगे और इसके यूज करने के क्या बेनिफिट होते हैं और इस सिरप का साइड इफ़ेक्ट क्या है। तो चलिए आज की वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले अभी तक आपने मेरा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें और बेल आइकन को भी प्रेस करें, जिससे आने वाले सभी लेटेस्ट वीडियो नोटिफिकेशन आपको सबसे पहले मिल सके और आपको नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। दोस्तों जेफिके ड्राई सिरप खंडेलवाल लेबोरेटरीज प्राइवेट लिमिटेड इसे बनाती है और इस कंपनी के द्वारा यह सिरप बनाया जाता है। दोस्तों आप देख सकते हैं जेफिके ड्राई सिरप की MRP 43 रुपया 73 पैसे हैं और इसके अंदर एक साल्ट होता है सेफेक्जिम। अब बात करते हैं इसके बेनिफिट के बारे में। दोस्तों जेफिके ड्राई सिरप एक एंटीबायोटिक सिरप होता है जो कि बच्चों के लिए बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। डॉक्टर भी बहुत ज़्यादा बच्चे को जेफिके ड्राई सिरप यूज करते हैं और इसे हम कई तरीके से यूज करते हैं, जैसे नज़ला का हो जाना, जुकाम का हो जाना, बुखार का हो जाना, निमोनिया का होना। ऐसी कंडीशन में जेफिके ड्राई सिरप का बढ़िया रिजल्ट देखा गया है। इसके अलावा ब्रोंकाइटिस इन्फेक्शन मतलब खांसी आना, बच्चे की पसली चलना, सांस लेने में तकलीफ़, गले से साए साए की आवाज़ आना, ऐसे कंडीशन में जेफिके आई ड्राई सिरप का उपयोग होता है। जेफिके ड्राई सिरप का बहुत अच्छा रिजल्ट ऐसे कंडीशन में देखा गया है। इसके अलावा जेफिके ड्राई सिरप यूरिन इन्फेक्शन में भी जेफिके ड्राई सिरप का बहुत अच्छा रिजल्ट होता है। यूरिन इन्फेक्शन मतलब पेशाब में जलन, पेशाब का लाल होना, पेशाब का सफ़ेद जैसे रंग होना, पेशाब बूंद बूंद करके होना, ऐसे कंडीशन में जेफिके ड्राई सिरप बहुत बढ़िया रिजल्ट देखा गया है। ऐसे कंडीशन में जेफिके ड्राई सिरप का उपयोग डॉक्टर के द्वारा करवाया जाता है और इसके अलावा इन्फेक्शन, स्किन इन्फेक्शन, चमड़ी का इन्फेक्शन, बच्चे के बदन में छोटे छोटे दाना का निकलना, इस तरीके के इन्फेक्शन में भी जेफिके ड्राई सिरप का बहुत ही बढ़िया रिजल्ट होता है। ये थे इस दवा के पिलाने के कुछ फ़ायदे जो आपके बच्चे को मिलते हैं। अब हम बात करते हैं इसके कुछ डोज के बारे में। जेफिके ड्राई सिरप बच्चों के एज और वेट के बारे में दोस्तों, बच्चों के एज और वेट के ऊपर निर्भर करती है और हर पेशेंट के कंडीशन अलग अलग होते हैं, जिसके चलते जेफिके ड्राई सिरप डॉक्टर की सलाह से ही आपको बच्चे में प्रयोग कराना है, खुद से आप इसको नहीं कर सकते हैं। तो ये थे इसके कुछ डोज। और अब बात करते हैं प्री पेशेंट की सावधानियां के बारे में। दोस्तों जेफिके ड्राई सिरप की डोज बच्चे को ओवर नहीं दिया जाता है और
किसी भी मेडिसिन यूज करने से पहले इसकी एक्सपायरी ज़रूर चेक कर लें। तो दोस्तों ये थे इसके कुछ वेरिफिकेशन। अब बात करते हैं इसके साइड इफ़ेक्ट के बारे में। इस सिरप के कुछ साइड इफ़ेक्ट सामने देखे गए हैं, जैसे वेगनिस, स्टमक पेन, शरीर में एलर्जी, दाने का निकल आना। अगर इस तरह के साइड इफ़ेक्ट सामने आते हैं, ऐसे कंडीशन में आपको इस दवा को पिलाना बच्चे को बंद कर देना है और अपने डॉक्टर की सलाह आपको लेना है। तो दोस्तों ये रही जानकारी। दोस्तों अगर आपको किसी दवा के बारे में जानकारी करनी है, दवा के बारे में कुछ जानना है, तो आप हमारे कमेंट बॉक्स में कमेंट करें। हम आपको पूरी जानकारी देने की कोशिश करेंगे। दोस्तों अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं, वीडियो अगर आपको अच्छी लगी है, मेरी जानकारी अगर आपको अच्छी लगी है, तो वीडियो को सब्सक्राइब ज़रूर करें, लाइक करें, कमेंट करें, बेल आइकन की घंटी को प्रेस ज़रूर करें, जिससे कि मेरे द्वारा दी गई जानकारी आप तक पहुंच सके और गरीबों ज़रूरतमंदों तक इसका लाभ मिल सके।